और ये है बाइक ट्वेंटी वीवो का चार्जिंग जैक डालना है। पहले नंबर हमने इसमें यहाँ पे पेस्ट लगा लिया है। अब ये माइक ढकने के लिए, क्योंकि माइक नहीं ढकेंगे, सबसे पहले माइक इसमें ख़राब हो जाएगी। अब माइक ये है इसकी, माइक ढकने के लिए मतलब देखिए ध्यान बंद। अब उसको हम इससे दाब लिए। ये अपना कोई अड्डा हो तो अड्डा लगा लें, क्योंकि हम तो अपना इसी से काम कर लेते हैं। अब इस मोटी मशीन की एक है 102 350। नीचे से हल्के हल्के हाथों को इधर से राउंडिंग करते रहें। इसमें पहली बार लगा है गैस, देखो निकल गया चुंडी से। अब उसको हल्का सफाई कर लें। तो इसको साफ करना है पहले नंबर में। तो जो ग्लू जो लगा है इसको पहले पूरा क्लियर, पूरा के बाद में सॉकेट लगाना है। क्लियर ठीक ठीक, तुम जाओ। क्लियर साफ अब इसके ऊपर नया जैक लगा। ये जो जैक है, अब जैक पे इस पर थोड़ा पहले लगा लो पेस्ट, फिर इसको रंगा लगाओ। इसको रंगा पहले से इसको ये आराम से चपक जाएगा। टेंशन ना है। अब इस तरह का रंगा लगते हैं, ये ओके है। आप इसको असेंबली मशीन से लगा सकते हैं। फिर वही 50 से 350 या 150। ध्यान से देखना, आपको शायद आपको दूसरा वीडियो ना देखना पड़े। चलती असेंबली पे आपको जो दिखा रहे हैं, ना जलेगा ना कुछ, परफेक्ट बैठेगा। ठीक दोस्तों, अभी आपको चार्जिंग दिखा रहे हैं। अब ये जो जैक लगाया है हमने, तो इस पर अब इस पर हल्का हल्का यहाँ फोल्डिंग मार दिया, ये खड़े ना हल्का हल्का सा। भाई एक वो दीवार बनाए थे, पन्नी बना रहा है, वो देखने में अच्छा नहीं। रुक जाओ, डाल लेंगे, पन्नी चढ़ा देना। ठीक ठीक। देखो भाई सॉकेट पर देखो डिवाइस की आ रहा है। इसके जो पीछे वाले जो पॉइंट होते हैं, ये जो पीछे वाले, इसको बढ़िया से खोल देते हैं सफाई से। दोस्तों जहाँ सफाई दोगे बस वही हिसाब से चार्जिंग कर देगा। कस्टमर रिटर्न में नहीं आएगा। मेरे दोस्त को भी बताएगा, दोस्त को भी बताएगा।
दोस्तों अभी हम आपको फिर देख लें। अब इसको सफाई क्लियर जैक लगा है, ना कोई डिस्टर्ब ना कुछ। आगे जो उसके पल्ली लगाई थी वो आप निकाल दो उसको बाहर हीटिंग के लिए। अभी आपको दिखाते चाहे गाड़ी चला के। तो हम आपको अभी पेंच सब हमने लगा दिए हैं। अब हम आपको चार्जिंग दिखा रहे हैं चला के। चला देखो चल गया। चलते Y20 है। अब इस पर हल्का थोड़ा हमने बहुत हिसाब से उतारा था इसका बैक पैनल, तो इस पर हल्का हल्का लगा रहे हैं हम, क्योंकि बाकी कंपनी का गोंद लगा हुआ होता है वही काम करेगा। हमने बहुत आसानी से उतारा और प्यार से। इसका बैक पैनल आराम से लगा दें, कोई टेंशन नहीं। इसी तरह आप लोग धंधे से रखें, मोबाइल का काम सही से करें। कस्टमर भी आप लोग को चार्ज हमने 100 रुपये इस पर किया है। वो चल रहा है। देखो अभी आपको देखो 5-6-5 एम्पियर ले रहा है, बिल्कुल गुड है। बहुत फास्ट चार्जिंग होगा, सही से होगा। चला अभी आपको ऑन पर भी दिखाएंगे दोस्तों। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। देखो दोस्तों यही है Y20 भी है। देखो अब इसको हम आपको ऑन पर चार्जिंग दिखा रहे हैं। देखो चला दोस्तों, देख लो। चला इसी तरह दोस्तों वो हटा दिया। इसी तरह दोस्तों आप जैक लगाएं और हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। हम जो वीडियो बनाते हैं रियल बनाते, फेक वाला कोई जुगाड़ नहीं। सही बनाओ, सही दिखाओ।